मिट्टी से बनी थी, मिट्टी ही बन जाऊंगी और इससे ज़्यादा कुछ ना कर पाई और ना ही कर पाऊंगी। रोती हुई आई थी, रुलाती हुई जाऊंगी। पैरों की धूल में हवाओं में बिखर जाऊंगी और जब मैं इस दुनिया को छोड़कर यहाँ से चली जाऊंगी, तब देखना यार, मैं जैसी भी हूँ पर सबको याद आऊंगी।